इनोवा लवर्स, आपके लिए कुछ एक्साइटिंग शुरू होने वाला है। ये है हमारा लेटेस्ट प्रोजेक्ट। गाड़ी की कंडीशन देखकर लग रहा है कि काफी काम बाकी है। डेंट्स, डल पेंट्स, सीट कवर्स, वर्न आउट पैनल्स, बट रिलैक्स बिकॉज प्रिंस मोटिव पर ट्रांसफॉर्मेशन इज व्हाट वी डू द बेस्ट। अभी चल रहा है डिटेल बॉडी वर्क, ग्राइंडिंग, सैंडिंग, स्मूथनिंग, एवरी स्टेप हम प्रिसीजन और पेशेंस के साथ करते हैं। क्वालिटी मेकओवर का बेस यही तो होता है।